today with a student from physiotherapy department, now going to conduct a seminar on role of ergonomics in our daily life. In the entire seminar, we are taking some condition that we are facing day-to-day daily life with your daily activities. So we physios are strongly believed on prevention is better than cure. So let's adopt some prevention so that this situation not come in our life and we are living a healthy life. So with that note, let's start our seminar. So basically, we are starting with the posture. How I am standing, how you are sitting, that is what a posture tells about us. It is more important for everyone to every muscle, joint, bones can get a proper pressure so that much more pressure are not applied to a particular joint muscle so that it can work efficiently. That is what important in our daily life. But as you all know, COVID-19 lockdown session, we are in the home. So this can create a lots of problem in our activities and we are becoming victim of such condition in our life. So let's start with to know what happens with a good posture and what result your back posture. So a good posture result that can prevent your back pain. It is not only that, this is a fact that gravity is the most important fact because we are standing just because of gravity. So properly gravity acting on our body is more important. So that is what good posture tells us. It balances your gravity in the entire body. It gives efficiency to your entire bone, joint and muscles to work properly. It can reduce stress. It can also help to live a healthy life. But on the contrary, we think taking the condition of bad posture, it can be related of several conditions that can be pain can generate and also can radiate. It can be on your neck, it can be on your knee, it can be on your back. So not only that, before after that, there is a damage on your intervertebral discs, fibrotic scar tissue. Even your physiological aspect of the body is damaged. Your blood pressure is also hampered because of your daily life activities. And also we can see the breathing problems and fatigue in your body. So we have to must avoid some bad posture. Now let's come to the main session of this topic, that is ergonomics. So now we will see what is ergonomics. Ergonomics is basically, we daily interact with things. Arrange या फिर डिजाइन करते हैं सो दैट वो हमें फ्यूचर में कोई मस्कुलोस्केलेटल इंजरी या डिफॉर्मिटी डेवलप ना हो। एंड अप्लाइड साइंस वी कंसिडर डिजाइनिंग एंड अरेंजिंग थिंग्स पीपल यूज सो दैट द पीपल एंड थिंग्स इंटरैक्ट मोस्ट एफिशिएंटली एंड सेफ। ओके तो ये हम देखेंगे कि व्हाइल सिटिंग हम अपने पोस्चर को कैसे मेंटेन कर सकते हैं ताकि हमें कोई मस्कुलोस्केलेटल इंजरी ना हो। ओके जब हम चेयर पर बैठते हैं तब हमें अपर बैक लोअर बैक को पीछे बैकरेस्ट पे सपोर्टेड रखेंगे अपने हिप्स को मैक्सिममली पीछे एडजस्टेड रखेंगे और कोशिश करेंगे कि जो हमारी चेयर है वो एडजस्टेबल हो सो दैट हम उसे अपने टेबल के और अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकें। हमारे जो लोअर बैक होंगे वो 90 डिग्री या उससे ज्यादा का एंगल मेंटेन करते हुए रिलैक्स होने चाहिए और जो हमारा फीट सरफेस होगा वो फ्लैट होना चाहिए। अब हम सारे टीचर स्क्रीन के साथ काम कर सकते हैं सारे टीचर्स डेस्कटॉप के साथ काम करते हैं। ओके तो हम अपनी स्क्रीन को 20-28 मीटर्स दूर रखेंगे और स्लाइटली टिल्ट करेंगे। हमारी जो एल्बोज होंगी वो 90 डिग्री एंगल मेंटेन करते हुए फ्लैक्स रहेंगी और हमारे हैंड्स रिलैक्स रहेंगे। उसके बाद जो हमारी हमारी जो टेबल की हाइट होगी वो हमारे चेयर से मेंटेन रहनी चाहिए ताकि ना ज्यादा वो ऊंची हो ना ज्यादा नीची हो। अब हम देखेंगे कि हमारे कुछ कॉन्सिक्वेंसेस हैं जो कि पुअर पोस्चर की वजह से हमें देखने के लिए मिलती हैं हमारी डेली लाइफ कि हम आपको हर एक स्पेसिफाइड कंडीशन के साथ अभी आके बताएंगे। अब हम देखेंगे कि हमारी सर्वाइकल जो कॉमन सर्वाइकल कंडीशन होती हैं पुअर पोस्चर की वजह से वो कौन कौन से होते हैं कि हमने कुछ कॉमन कंडीशन को कवर किया है सर्वाइकल स्पॉन्डाइलोसिस। बेसिकली जो हमारी सर्वाइकल वर्टिब्रा होती हैं उस पर डिस्क जनरेशन हो जाती है में डेवलप हर्निएशन डिस्क जनरेशन एक्सेट्रा। एंड नेक्स्ट इज ट्रेपेजाइटिस जो हमारी नेक की मसल होती है ट्रेपेजियस मसल उसमें इंफ्लामेशन हो जाती है पेन हो जाता है मूवमेंट्स रिस्ट्रिक्ट हो जाती है। ओके स्टिफनेस प्रेजेंट होगी तो वहाँ पर मतलब पेशेंट को पेन फील होगा। नेक्स्ट हमारा है टेक्सटेन सिंड्रोम। टेक्सटेन सिंड्रोम क्या होता है वी ऑल हैव स्मार्टफोन्स एंड हाउ डू वी यूज इट वी मेक एन एंगल ऑफ 45 डिग्री और मोर देन दैट 60 डिग्री तो हमारे नेक मसल्स पर प्रेशर आता है फोर्स जनरेट होता है जिसकी वजह से हमारा जो हेड है वो फॉरवर्डली टिल्ट हो जाता है उसकी वजह से हमारा वो सिंड्रोम डेवलप हो जाता है। अब
आपके कुछ जनरलाइज पॉजेस हैं। हम सारे स्टूडेंट्स या फिर टीचर्स अपनी नेक को बेंड करके काम करते हैं, ज्यादातर नेक पेन होता है, सबके हैवी बैग्स होते हैं, तो हम लोग ऑब्वियसली अपने बैक को बेंड करके चलना स्टार्ट कर देते हैं। ड्राइविंग फॉर लॉन्ग टाइम, हाउस होल्ड एक्टिविटीज, सारी फीमेल्स हाउस होल्ड एक्टिविटीज करती हैं, ज्यादातर झुके काम करते हैं। उसके बाद हमारा स्लीपिंग पोस्चर, स्लीपिंग पोस्चर बहुत ज्यादा मैटर करता है कि हम कैसे सोते हैं। कई बार होता है हम बहुत ज्यादा ऊंचा पिलो लगा लेते हैं, कई लोगों की मिलते है कि पिलो ही नहीं लगाना, उसका क्या राइट मानना है वो हम आगे आपको आगे बताएंगे। ओवर एक्सरसाइज, आजकल लोग बहुत ज्यादा ओवर एक्सरसाइज कर लेते हैं जिसकी वजह से वो लोग डिफॉर्मिटी डेवलप कर लेते हैं। नेक्स्ट विशाखा भी फॉलो किया है। अब हम इसके सिम्टम्स के बारे में बात करेंगे। इसके मेजरली चार सिम्टम्स होते हैं, स्टिफनेस, एबनॉर्मल सेंसेशन। एबनॉर्मल सेंसेशन में क्या होता है कि हम कई बार नंबनेस देखते हैं या फिर टिंगलिंग सेंसेशन देखते हैं। टिंगलिंग सेंसेशन को हम लेमन लैंग्वेज में बोलें तो ऐसा लगना कि जैसे चीटी चल रही हो। फिर हमारा क्योंकि पेन काफ़ी ज़्यादा होता है तो हम ऑब्वियस है कि हमारा रेंज ऑफ मोशन जो है उसको बहुत लिमिट कर देते हैं, ज़्यादा उसको मोशन भी लेकर नहीं आते, ठीक है। और पेन जो होता है वो नेक सेंसेशन में क्या होता है, नेक पेन में शोल्डर तक जाता है, नेक से स्टार्ट होगा और शोल्डर तक वो रेडिएट होता है। अब हम इसके लिए करते हैं कुछ एक्सरसाइजेज होते हैं हमारे शारीरिक। अब होता क्या है कि जो हमारा नेक पेन है उसकी वजह से हमारा पोस्चर जो है वो भी अफेक्ट होता है, क्योंकि हमारी नेक जो है वो फॉरवर्ड बेंडिंग में चली जाती है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम चिंटक्स का यूज़ करते हैं। चिंटक्स बेसिकली क्या होता है, हम टू फिंगर्स लेते हैं, उसे अपनी चिन के पास रखते हैं और उसे अपोज करते हैं अपनी हेड की तरफ, ठीक है। अब इसके साथ हम स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज भी करते हैं, क्योंकि स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज जब तक हम नहीं करेंगे तो हमारी मसल जो है वो बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन में चली जाएगी। तो उसके लिए हम आइसोमेट्रिक एक्सरसाइजेस करेंगे, अपना एक हाथ जो है वो अपने कान के पास लेके जाएंगे, हेड को बेंड करेंगे और दूसरे हाथ से उसे अपोज करेंगे। सिमिलरली हम दूसरे साइड पर भी करेंगे। इसके अलावा हम स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, क्योंकि हमने भी जाना कि एक सिम्टम होता है स्टिफनेस। अब स्टिफनेस के लिए स्ट्रेचिंग करनी है तो नेक के पास में हमारी दो मसल होती है, एक ट्रेपीजियस और एक लिटियस कैपिलरी, तो उसकी स्ट्रेचिंग राधिका कोई भी वॉलंटियर आ सकता है जिसकी नेक में स्टिफनेस है या पेन है, तो हम उनको स्ट्रेचिंग करके बताएंगे कि आप लोग घर में भी फॉलो कर सकते हैं। अब हम इसकी सेल्फ स्ट्रेचिंग देखेंगे। हम एक हाथ जो है वो अपना पीछे की तरफ लेके जाएंगे और दूसरा हाथ जो है वो हम अपने सिर के पास रखेंगे। आप सब पे करके देखो, आप भी ट्राई कर सकते हैं और स्ट्रेच करें जितना स्ट्रेच हो सकता है उतना स्ट्रेच करना है। 10 सेकंड के लिए होल्ड करना है, होल्ड करने के बाद में 10 सेकंड बाद आप रिलैक्स करेंगे। सिमिलरली हम दूसरी साइड के लिए करेंगे, ठीक है। अब हम फिर दोबारा से स्ट्रेच करेंगे कान के ऊपर, रिलैक्स। अब हम ये अपना हमारा ट्रेपीजियल स्ट्रेच, ठीक है। अब हम करेंगे लिटियस कैपिलरी का स्ट्रेच, हल्का सा सर को अपना जो है रोटेट करेंगे, डाउन बेंडिंग एंड देन स्ट्रेच। सिमिलरली हम दूसरी साइड भी करेंगे। तो ये हमारे दो स्ट्रेच थे जो हम स्टिफनेस को रिलीज करने के लिए करेंगे। अब हमें बेसिकली ये पोस्चर जो है ये अवॉइड करनी है। हमारा फॉरवर्ड हेड जो है वो हमारे हैवी जैकेट की वजह से भी हो सकता है, क्योंकि जो हमारा हैवी जैकेट हमारे शोल्डर्स के पास होता है तो वो हमारी नेक को काफ़ी ज़्यादा हैवी लगने लगता है और हम ऑटोमेटिकली थोड़ी देर बाद फॉरवर्ड हेड में चले जाते हैं। और ये जो है ये हमारे लिए बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करता है, क्योंकि मसल्स स्टिफनेस कर देगा, ठीक है। प्रिवेंटिव मेजर्स, अभी भी हम भी कई बार ध्यान नहीं देते हैं, हम अपना पिलो जो है वो गलत यूज़ कर लेते हैं, कभी ज़्यादा थिंक कभी ज़्यादा थिंक, तो उसके लिए हम सर्वाइकल पिलो यूज़ कर सकते हैं, लैपटॉप स्टैंड, बेल्ट होती
ताकि वो हमारे एग्जैक्ट हाइट की जो हमारी लेंथ है उस पर रहे। बैक टेबल ताकि हमें ज़्यादा झुकना ना पड़े काम करते वक्त, और ट्रैवलिंग टेबल क्योंकि हम जब लॉन्ग टर्म तक ट्रैवल करते हैं तो हमें जगिंग मूवमेंट भी मिलती है और काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो उसके लिए ट्रैवलिंग टेबल का यूज़ कर सकते हैं। थैंक यू। किसी को कोई क्वेरी है इस टॉपिक से रिलेटेड, सर्वाइवल कंडीशन से रिलेटेड किसी को कोई क्वेश्चन? थैंक यू। लो बैक पेन आज के डेट में ये सबको होता है, ऐसा कोई नहीं है। मेरी स्टूडेंट और मेरी फैकल्टी जो इसे लो बैक पेन फेस ना किया हो, वो थोड़े टाइम के लिए भी रह सकता है, लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए भी रह सकता है। अभी लो बैक पेन है ना, होता क्या है, या तो हमारी मां की मसल इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है कि वो हमारा बॉडी वेट या जो हम एक्टिविटी फॉलो कर रहे हैं उतना स्ट्रेंथ ले पाए। हम अपनी एक्टिविटी ऐसे करते हैं कि हमें जो इरेक्ट पोस्चर रखना चाहिए, जो प्रॉपर फोर्सेस हमारे डिस्ट्रीब्यूट होनी चाहिए वो नहीं करते अपना पोस्चर। अभी आप लोग देख लो आपका कैसे बैठे हुए होता है, किसी का भी रैक वेरी फ्यू और कुछ का है जो मतलब ठीक है, अदरवाइज नहीं। इसकी वजह से हम अपने शोल्डर को राउंड करके बैठते हैं और बैक पे जो प्रेशर है वो इम्प्रूवर आता है, उसकी वजह से फर्दर कंडीशन खराब हो सकती है। कॉजेस क्या होते हैं बेसिकली? नॉन मैकेनिकल डिजीज प्रोसेस, किसी को सिस्टमिक इलनेस डिसऑर्डर है, एड्रेनल लीवर समथिंग, तो हम उसको कंपनसेट करने के लिए उस पेन को डिमिनिश करने के लिए अपने पोस्चर को वैसा कर लेंगे। किसी को एड्रेनल पेन है तो वो साइड टिल्ट होकर बैठेगा, उसको प्रेस करेगा कि लाइक उसका पेन कम हो जाए, साइड हो जाए, बट वो होता नहीं है। ठीक है, उसकी वजह से हम अपनी मसल्स को एक तरफ की वीक कर लेंगे, इसकी वजह से फर्दर पेन जनरेट होगा। हैवी लिफ्टिंग, किसी ने हैवी लिफ्टिंग कर ली, मसल में स्पाजम आ गया, पेन उसकी वजह से हो गया। ट्रॉमा, किसी को इंजरी हो जाए, पेन उसकी वजह से हो गया। पुअर सिटिंग पोस्चर जो बहुत कॉमन है आज के डेट में सभी को, क्योंकि सिटिंग पोस्चर सबका रहता ही है, बी जॉब बी स्टूडेंट सबका है, तो उस टाइम पर हमारी मसल पे इरेक्ट नहीं रहती और उसकी वजह से पेन पड़ता है। फ्रीक्वेंट बैंडिंग फॉरवर्ड, हम सिटिंग पे हैं या कुछ भी है तो हमारी चीज़ें अगर दूर कहीं रखी हुई है तो मावस कर जाते हैं, उठ के जाकर उसको लेकर आने के लिए बैंड होंगे, लीन करेंगे जो गलत है और उसकी वजह से पेन डेवलप करते हैं। डीजनरेटिव कंडीशन लाइक, वैसे तो ये मोस्ट कॉमन होती है ओल्डर में, बट अभी ओल्डर अडल्ट में भी देखी जा सकती है ड्यू टू सर्टेन जो सेडेंटरी लाइफ स्टाइल है, नॉन एक्सरसाइज प्रोसेस हमारा जो गेम चल रहा है, तो उसकी वजह से बीट स्पॉन्डलाइज है जो हम नॉर्मल पीपल में अभी भी देख सकते हैं। इसके सिम्टम क्या होते हैं बेसिकली? डेल एक की पेन होगा, शार्प शूटिंग पेन के ऊपर डिपेंड करता है आपकी सिचुएशन के ऊपर या आपकी कंडीशन उस टाइम पर क्या है। पेन आपका रेडिएटिंग हो सकता है, एक जगह पर स्लिपिंग हो सकता है, मसल स्पाजम आपको हो सकता है, लाइक आपकी अगर आप एक टाइम पर सिटिंग पोस्चर है बहुत ड्यूरेशन के लिए तो मसल स्पाजम में जाएंगे। तो हमारे पास जब हम लोअर बैक रीजन में आते हैं हमें हमारा एक वर्किंग जोन बनाया गया कि उस वर्किंग जोन में हमें हमारे एसेसरीज रखना होगा, तो सबसे क्लोजेस्ट जो होता है वो हमारा प्राइमरी वर्किंग जोन होता है। इसमें हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग सपोज पेन हो गया, आपका फोन हो गया, हमें ये रखना, क्योंकि हमने पॉजेस में देखा है कि हम एक्सेसिव बेंडिंग कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, हमारा जो नॉर्मल स्पाइन जो एस शेप का होना चाहिए था वो शी शेप में चेंज हो रहा है ड्यू टू रिग्रेस यूजिंग ऑफ दैट, तो क्या हो रहा है हमारा जो बल्ज होगा डिस्क के अंदर जो मटेरियल है उसमें चेंजेस आ रहे हैं। इसलिए हमने जोन बनाया प्राइमरी जोन में, हमें अपने वो चीज़ें रख रहे हैं जो हमें क्रूशियली नीड है, डॉक्यूमेंट्स हो तो नीड है, पेन पेपर कॉपी हम रख रहे हैं। सेकेंडरी वर्किंग जोन नाम से पता चला जो सेकेंडरी वर्क, जो आपका लैपटॉप का डेस्कटॉप होगा वो आपको इतना डिस्टेंस में होना चाहिए ठीक है, और थर्ड में नॉन वर्किंग जोन में जो आपको जरूरत होती है पुराने डॉक्यूमेंट फाइल आप वहाँ पे रखो जो आपको बहुत कम जरूरत है, इसलिए हमें ये तीन जोन डिवाइड किया। अब हमारे सिटिंग पोस्चर में हमें ये ध्यान रखना है जो हमारा स्क्रीन होगा या फिर जब हम पोस्चर में बैठेंगे वो ना ही ज़्यादा हाई होगा और ना ही ज़्यादा लो होगा, एकदम प्रॉपर पोजीशन में होना चाहिए, थोड़ा टिल्टेड 90 डिग्रीज का एंगल हमारा योगी बनाएगा, हमारे एल्बोज नहीं बनाएंगे। अभी के टेक्निक्स में हम जिम बॉल का यूज करते हैं, इससे हमारा पॉस्चर भी मेंटेन रहता है और साथ साथ हमारे इनलेज एक्टिविटीज अच्छे से होता है, तो ये हमारे बैलेंस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यू टेक्निक्स में आए। तो जब भी हम रात को सोते हैं हमारे स्पाइन अगर हम साइड लाइन में सो रहे हैं तो क्या हो रहा है हमारा स्पाइन ऐसा स्ट्रेट है लेकिन ड्यू टू प्रेशर से हमारा क्या होता है स्पाइन बैकवर्ड हो जाता है, ट्विस्टेड पोजीशन होता है, तो इसलिए हमें ये टेक्निक यूज करना चाहिए, हमें अंडर बिलो द लंबर रीजन हमें पिलोज का यूज करना चाहिए सो दैट कि हमारा स्पाइन अपना पोजीशन मेंटेन रखे और इसमें डिफॉर्मिटीज ना डेवलप हो। लाइन पोजीशन में लेस ओरिजिन फोर्स लगे उसकी वजह से हमें ऐसे पिलोज यूज करना है, नी को सेमी फ्लेक्स करके हम लाइन पोजीशन में रह सकते हैं, इससे हमें बहुत फायदा होता है।
नेक्स्ट, ये तो आजकल के बहुत कॉमन है, मेल्स में देखा जाता है अपने वॉलेट को वो बिहाइंड द बैक पॉकेट में रखते हैं। इससे क्या होता है, इससे जो हमारा बेबी का जो लेवल होता है, जो एनाटॉमिकली डिजाइन है, वो बिल्कुल डिसबैलेंस हो जाता है। ऐसा ऐसे हमारे पोजिशन में डिसलोकेशन आ जाते हैं, तो इसको हमें अवॉइड करना है। और हैवी बैग्स हमें एक साइड में नहीं लेना, हमें इक्वल वेट में डिवाइड करना है। बैग्स जब भी हम कैरी करेंगे वो बैग का वेट 50% ऑफ द बॉडी वेट होना चाहिए, दोनों स्ट्रैप्स लगाए होने चाहिए। हमारे बैग्स में आजकल के सामने लगाने वाले बेल्ट आते हैं, ये एक्चुअली हमारे बॉडी को प्रेशर मेंटेन करने में हेल्प होता है, क्योंकि काफी पूरा स्ट्रेस जो है वो हमारे लंबर लोअर बैक में ना। कुछ स्ट्रेचिंग्स हैं जो कि हम इसको अवॉइड करने के लिए कर सकते हैं। और हमारे स्पाइन को हमें नीचे की तरफ स्ट्रेच करना है, तो इसमें हमारे स्ट्रेच फील होगा। और साथ साथ स्पाइन को रोटेट कीजिए, फोल्ड कीजिए 5 times, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। ये आप कर सकते डेली बेसिस पे, तो दैट कि आपको पेन ना चले। What is carpal tunnel syndrome? Before starting my topic, मैं आप सबसे एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ। कभी भी कभी आपने ऐसा फील किया, आपने आपके फ्रेंड्स या आपके फैमिली में किसी ने, जब भी हमारी रिस्ट पे ओवर स्ट्रेस पड़ता है या फिर रात को सोते हुए जब हम एक ही तरफ सोते हैं, हाथ का सुन होना या फिर हमारे पाम और फिंगर्स वाले रीजन में टिंगलिंग सेंसेशन, बर्निंग सेंसेशन होना, उसका एक रीज़न हो सकता है हमारा कार्पल टनल सिंड्रोम। तब हम देखते हैं कार्पल टनल सिंड्रोम होता क्या है। हमारी रिस्ट में यहाँ पे सेंटर में मीडियन ऑफ पास होता है, यहाँ पे कार्पल्स और यहाँ पे फ्लेक्सर टेंडन शीट है, जिससे वो एक टनल फॉर्म करते हैं। तो जब भी हमारे यहाँ फ्लेक्सर टेंडन में हमारी इन्फ्लेमेशन होगी, तो हमारी उस इन्फ्लेमेशन से हमारी मीडियन ऑफ कंप्रेस होगी, और उस कंप्रेशन के कारण वो सिम्टम्स देती है यहाँ पे हमारा सोन होना और टिंगलिंग सेंसेशन होना। अब हम देखते हैं इसके कॉजेस। कॉजेस हमारा जानना क्यों नेसेसरी है, कॉजेस हमारा जानना इसलिए नेसेसरी है क्योंकि जब तक हमें पता ही नहीं होगा कि उसके कॉज क्या, हम उसको प्रिवेंट कैसे करेंगे। हमारे इसके कॉजेस हो सकते हैं रिपीटेटिव हैंड मोशंस, जैसे हम कीबोर्ड वगैरह में काम करते हैं तो रिपीटेटिवली हमारी हैंड में फ्लेक्शन और एक्सटेंशन होती ही रहती है, या फिर जैसे हमारे घर में जितने भी फीमेल्स हैं या मेल्स कुकिंग करते हुए हमारी यहाँ पे मोशन हमारी होती रहती है, या फिर इवन जो म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट प्लेयर्स होते हैं हारमोनियम या तबला में, इवन मतलब जितने भी प्रोफेशन या कोई भी चीज़ है जहाँ पे भी हमारी रिस्ट की ओवर स्ट्रेस के कारण मोशन ज़्यादा होगी, वहाँ पे हमारे कार्पल टनल सिंड्रोम के सिम्टम्स देखे जा सकते हैं। अब हम देखते हैं सिम्टम्स, हमें इसमें सिम्टम्स क्या आएंगे, जैसे कि मैं आप सबको बता चुकी हूँ टिंगलिंग सेंसेशन, बर्निंग सेंसेशन, हाथ में सूनपन आना। और जो पेशेंट होता है अगर हम उसे एक नॉर्मल एक बॉटल ग्रिप करने के लिए देंगे तो वो बॉटल भी ग्रिप नहीं कर पाता, बिकॉज उसकी मसल में इतनी वीकनेस होती है, स्ट्रेंथ ही नहीं होती है कि वो अपनी एक बॉटल भी उठा सके। ये अर्गोनॉमिक एडवाइस है। अर्गोनॉमिक एडवाइस या एक्सरसाइजेस हम क्यों बताते हैं, हम इसलिए बताते हैं ताकि हमारी डेली लाइफ में हम जो काम कर रहे हैं वो हमारा वर्क भी हैम्पर ना हो, और जो हमें पेन या सिम्टम्स आ रहे हैं हमें उसमें भी रिलीफ मिले। इसके लिए हमें स्ट्रेच कर, अभी तक मैंने जो सिम्टम्स पूछे क्या आप में से किसी को वो सिम्टम्स हैं, इसके लिए हम एक टेस्ट करके देखते हैं। फैलन टेस्ट वो आपको काफ़ी डेमोस्ट्रेट करके दिखाएंगे। इसकी जगह आप स्माइली कोन यूज़ कर सकते हैं अच्छे से कंप्रेस हो सकती है। देन आपको अपना हाथ स्ट्रेट रखना है, स्माइली बोल लेके उसको फ्लेक्शन में लेके आना है। देन उसके बाद ये वाली करके आपको स्माइली बोल ही ज़्यादा यूज करके एक्सटेंशन, देन फिंगर फ्लेक्शन एक्सटेंशन, ऐसे नहीं सर ऐसे फ्लेक्शन एक्सटेंशन। देन उसके बाद ग्रिपिंग मूवमेंट, ग्रिपिंग एक्सरसाइज होती है, उसमें आप स्माइली बोन को कंप्रेस करोगे। आगे फर्दर ये कुछ चीज़ें हैं जो हम अपनी डेली लाइफ में अडाप्ट कर सकते हैं, जैसे कि ये माउस, जब हम वर्क करते हैं तो माउस के हम क्लिकिंग के लिए हमारी इंडेक्स फिंगर यूज़ करते हैं, तो उस वक्त हमारी रिस्ट में जो है फ्लेक्शन एक्सटेंशन ज़्यादा होती है। तो हम इसका क्या ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन निकाल सकते हैं कि ये वाला जो माउस है इसमें जो हम क्लिकिंग करते हैं वो थंब से करते हैं, ताकि हमारी जो रिस्ट है उसको सपोर्ट मिले और कोई भी एक्सेसिव मोशन ना हो। बाकी आते हैं ब्रेस, ब्रेस हम यूज़ करते हैं अगर किसी को ये सिम्टम्स आ रहे हैं तो हम उनको ब्रेस रिकमेंड करते हैं, सो दैट हमारी रिस्ट जो है वो एक न्यूट्रल पोजीशन पे रहे और पेन हमारा एग्रीवेट ना। मेरा टॉपिक है प्लांटर फैसाइटिस, आगे मैं इसकी थोड़ी सी रिस्ट बताऊंगी एनाटॉमी की, जिससे हमें पता चलेगा बेसिकली प्लांटर फैसाइटिस होता क्या है। प्लांटर फैसाइटिस और प्लांटर फेशियल इज अ
shape of connective tissue originating from medial knee and insert onto the base of the heel shoe. एक connective tissue की तरह काम करता है ये, हमारी medial heel से लेकर हमारे each toe तक connect करता है और ये main चीज़ है कि ये inelastic होता है, इसमें कोई elasticity present नहीं होती। उसके बाद आता है plantar fasciitis, is one of the most common cause है heel pain के लिए और 15% लोगों में अगर heel pain है तो ये हो सकता है। Middle age कुछ लोग होते हैं 40 to 50 aged वाले, उनको ये थोड़ा common रहता है। More women are more affected than men in this condition. आगे बताऊंगी कि why women are more affected. These are the causes of plantar fasciitis. Middle age obese females. Middle age obese females में इसलिए ये common रहता है क्योंकि फीमेल्स होती हैं, अगर वो ओबीज हैं तो सारा बॉडी का प्रेशर हमारे एंकल पर और हमारे हिप एरिया पर और हमारे नीज पर जा रहा है। उसकी वजह से हमारी थोड़ी एनाटॉमिकल चेंजेस आ रहे हैं, सारा प्रेशर लोड पड़ रहा है। उसके बाद आता है यंग मेल एथलीट्स। एथलीट्स में इसलिए होता है क्योंकि एथलीट्स क्या होते हैं, उनकी रिपीटेटिव मूवमेंट्स होती है, या तो फिर वो रनिंग कर रहे हैं, उनकी जो मूवमेंट है वो एक कॉन्स्टेंट ट्रेंड नहीं है, उनकी मूवमेंट एकदम रिपीट हो रही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं जंपिंग करूँ तो मेरी एक पोजिशन में पैर की मूवमेंट नहीं है, एंकल की मूवमेंट चेंज हो रही है। नेक्स्ट, हाँ, तो पीपल विद स्टैंडिंग ऑक्यूपेशन, अगर मैं आप लोगों की बात करूँ, आई नो आप लोग लॉन्ग पीरियड के लिए खड़े रहते हैं, तो उस कंडीशन में क्या होता है, आपको क्या करना है, बेसिकली आपको बीच बीच में रेस्ट लेना है। अब क्योंकि आपकी एक ही लॉन्गर टाइम के लिए पोजिशन है, आपको पोजिशन को चेंज करना है। टीचर, एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, पीपल लिविंग इन हिली एरियाज, तो हिली एरियाज में क्या होता है, बेसिकली हिली एरियाज में हमारा जो फुट होता है उसकी एनाटॉमी क्या है कि हम फ्लैट सर्फेस पे वॉक कर सकते हैं, बट इन द केस ऑफ हिली एरियाज हमारा जो एंकल है उसका पोस्चर हमेशा ऐसे हो जाता है, एक डॉर्सी फ्लेक्शन। तो उस केस में क्या होगा, थोड़ी सी एनाटॉमिकल चेंज आएगा तो अफेक्ट हमारे एंकल्स पर डेफिनेटली पड़ेगा। इंक्रीज ओवर अ पीरियड ऑफ मंथ, इसमें क्या होता है कि पेन ग्रेजुअली टाइम के साथ इंक्रीज होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी इनिशियल स्टेज है, अभी आपको नी रीडेवलप होना स्टार्ट हो गया है, तो उस स्टेज में आपको इतना पेन का इंटेंसिटी फील नहीं होगा, मे बी आप लोग अवॉइड करने लग जाओगे कि ठीक है नॉर्मल पेन है, मे बी इट्स अ नॉर्मल, इट मे बी नॉट अ कंडीशन बट इट कैन बी। ओके, सो द शार्प पेन इन द सेंटर ऑफ द फुट क्या होगा, जैसे मैंने बताया कि एक शार्प शूटिंग सा पेन आएगा जैसे ही आप अपने पैर की कोई भी मूवमेंट करोगे या फिर नीचे रखोगे। देन इज पेन ड्यू टू सिटिंग फॉर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, अगर आप बहुत देर तक बैठे हैं, इट्स जस्ट नॉट इन सिटिंग, इट मे बी इन एनी कंडीशन इन विच यू आर प्रोलॉन्ग। ओके, फॉर एग्जाम्पल यू आर स्टैंडिंग इन प्रोलॉन्ग फॉर प्रोलॉन्ग टाइम पीरियड, इट मे डेवलप। अब मैं आपको थोड़ी अर्गोनॉमिक एक्सरसाइज बताऊंगी, द फर्स्ट वन इज स्ट्रेचिंग, आपको एक पैर आगे में है उसका सीधा लेना और उस पर स्ट्रेच करना, तो ये एक्सरसाइजेस हैं जो कि आपको डेली लाइफ में करनी चाहिए टू प्रिवेंट द कंडीशन। टेनिस बॉल मसाज, टेनिस बॉल रोल आउट, इसमें क्या करेंगे, 60 सेकेंड पर साइड करनी है, दोनों पैर करना है। इसमें क्या करना है, बॉल को लेकर अपने ये वाले एरिया से सिर्फ रोलिंग करनी है। ओके, नेक्स्ट वन इज हील पंप, पैर को सीधा रख के हील से नीचे की तरफ प्रेस करना, दैट इज कॉल्ड हील पंप। नेक्स्ट इज टो पर, इसमें टो से आपको जैसे हम ग्रास्प कर रहे थे ना, सेम इसमें भी बस बॉल को लेकर आपको ग्रास्पिंग पोजीशन में लेकर आना। नेक्स्ट, प्रिवेंटिव मेजर्स, अब हम इसको पहले ही प्रिवेंट कर ले तो ये होगा ही नहीं, राइट, तो आई विल टेल यू सम प्रिवेंटिव मेजर्स। फर्स्ट वन इज कीप योर हाई हील्स, सेकेंड वन इज वियर शूज दैट फिट। अब इस केस में क्या होता है, कई बार हम शूज ले लेते हैं, इट्स जस्ट लाइक इट्स लुकिंग नाइस, वी टेक इट, बट द थिंग इज यू हैव टू चेक इट प्रॉपरली, यू नीड टू वॉक इन दैट शू, इज इट कमिंग, इज इट फिटिंग और नॉट, अदरवाइज यू शुड डेफिनेटली अवॉइड इट। इट्स जस्ट नॉट अबाउट द लुक्स, यू शुड वॉक इन दैट फुटवेयर एंड देन ओनली यू शुड परचेज। नेक्स्ट वन, जेल पैक्स, जेल पैक्स बहुत अवेलेबल रहते हैं केमिस्ट में, इसमें क्या करना है आपको हील के नीचे पैच लगाना है, इससे क्या होता है कि स्ट्रेस एकदम से आपके हील वाले एरिया पर नहीं पड़ता, थोड़ा कुशन लाइक होता है तो वो थोड़ा सा एब्जॉर्ब कर लेता है। नेक्स्ट इज सिट डाउन ड्यूरिंग ब्रेक्स, जब भी आप लोगों को ब्रेक्स मिलते हैं तो
बीच बीच में थोड़ा सा बैठ जाओ, थोड़ी सी स्ट्रेचिंग कर लो,